ਅਸੀਂ ਕਿੱਥੇ ਸੀ? ਹਾਂ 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 ਸ਼ਾਹ ਜੀ, ਹਾਂਜੀ ਸ਼ਾਹ ਜੀ ਬੋਲੋ, ਕੁਛ ਤਾਂ ਬੋਲੋ ਸ਼ਾਹ ਜੀ, ਕੁਛ ਤਾਂ ਬੋਲੋ। ਇਹਨੇ ਕੀ ਬੋਲਣਾ ਜੱਜ ਸਾਹਿਬ, ਘਰਾੜੇ ਮਾਰ ਮਾਰ ਮੇਰਾ ਜੀਣਾ ਹਰਾਮ ਕੀਤਾ ਪਿਆ। ਹੁਣ ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਨੀ ਪਤਾ ਕਿ ਚੈਨ ਦੀ ਨੀਂਦਰ ਮੈਂ ਕਦੋਂ ਸੁੱਤੀ ਸੀ। ਕੰਨਾਂ ਚ ਰੂਪ ਆਇਆ, ਪੱਟੀਆਂ ਬੰਨੀਆਂ, ਸਭ ਫੇਲ ਹੋ ਗਿਆ। ਇੰਨੀ ਉੱਚੀ ਆਵਾਜ਼ ਆਉਂਦੀ ਜੱਜ ਸਾਹਿਬ, ਮੇਰੇ ਘਰ 'ਚ ਤਾਂ ਡੰਗਰ ਵੀ ਸੌਂ ਨਹੀਂ ਪਾਉਂਦੇ। ਹਰ ਹੱਦ ਪਾਰ ਹੋ ਗਈ, ਮੇਰਾ ਇਸ ਤੋਂ ਪਿੱਛਾ ਛੁੜਾਓ ਜੱਜ ਸਾਹਿਬ। ਤੁਹਾਡੀ ਵੀ ਕੋਈ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਸੀ? ਹੁਣ ਬੋਲ, ਬੋਲਦਾ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ? ਤੂੰ ਬੋਲਣ ਜੋਗਾ ਛੱਡਿਆ ਹੀ ਨਹੀਂ ਮੋਟੋ, ਤੇਰੀਆਂ ਕਰਤੂਤਾਂ ਕਰਕੇ ਕਚਹਿਰੀਆਂ ਜਾ ਗਏ। ਜੱਜ ਸਾਹਿਬ, ਮੇਰੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਇਹਦੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਨਾਲੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਵੱਡੀ ਆ। ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਦਾ ਜੱਜ ਸਾਹਿਬ, ਇਹ ਸਾਰੀ ਸਾਰੀ ਰਾਤ ਗੈਸ ਛੱਡਦੀ ਆ ਜੱਜ ਸਾਹਿਬ। ਮੈਂ ਹਜ਼ਾਰਾਂ ਦੇ ਇੱਧਰ ਬੈਡ ਤੇ ਛਿੜਕਾਉਂਦਾ ਆ, ਤੇ ਇਹਦੀ ਟਕੇ ਦੀ ਛੱਡੀ ਗੈਸ ਮੇਰੇ ਹਜ਼ਾਰਾਂ ਦੇ ਛਿੜਕਾਏ ਇੱਧਰਾਂ ਤੇ ਭਾਰੀ ਪੈ ਜਾਂਦੀ ਆ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਜੱਜ ਸਾਹਿਬ, ਮੇਰੀ ਬੇਨਤੀ ਆ, ਜੇ ਇਹਨੇ ਗੈਸ ਹੀ ਛੱਡਣੀ ਆ ਤੇ ਐਲ ਪੀ ਜੀ ਛੱਡ, ਬੰਦਾ ਦੋ ਚਾਰ ਸਿਲੰਡਰ ਹੀ ਭਰਾ ਲੈਂਦਾ। ਜੱਜ ਸਾਹਿਬ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੀ ਦੱਸਾਂ, ਮੈਨੂੰ ਤਾਂ ਸੁੱਤੇ ਨੂੰ ਏਦਾਂ ਫੀਲ ਹੋਣ ਡਿਆ ਹੁੰਦਾ ਜਿਵੇਂ ਮੈਂ ਘਰ 'ਚ ਨਹੀਂ ਸੁੱਤਾ, ਕਿਸੇ ਗੱਡਰ 'ਚ ਸੁੱਤਾ ਪਿਆ ਹੁੰਦਾ। ਜੱਜ ਸਾਹਿਬ, ਹੁਣ ਮੇਰੀ ਇੱਕ ਗੱਲ ਹੋਰ ਸੁਣਿਓ। ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਦੇਖੋ, ਜਦੋਂ ਇਹ ਗੈਸ ਛੱਡਦੀ ਆ, ਮੇਰੀ ਪਟਾਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਅੱਖ ਖੁੱਲ ਜਾਂਦੀ ਆ। ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਦੱਸੋ ਜੱਜ ਸਾਹਿਬ, ਕਿ ਇਸ ਕਲਹਿਣੀ ਦਾ ਦੁੱਖ ਵੱਡਾ ਕਿ ਮੇਰਾ ਵੱਡਾ? ਨਾ ਤੈਨੂੰ ਸ਼ਰਮ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ? ਤੂੰ ਆਪਦੀ ਜਨਾਨੀ ਨੂੰ ਇਹ ਬੋਲਦਾ, ਤੇਰੇ ਕਰਕੇ ਮੈਨੂੰ ਕਚਹਿਰੀ 'ਚ ਖੜਨਾ ਪੈਂਦਾ। ਤੇਰੇ ਕਰਕੇ ਆਇਆ ਮੋਟੋ, ਤੇਰੇ ਕਰਕੇ ਤੈਨੂੰ ਮੈਂ ਦੱਸਾਂ? ਚੁੱਪ ਕਰ, ਤੈਨੂੰ ਮੈਂ ਦੱਸੂ ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ? ਚੁੱਪ ਕਰ, ਮੂੰਹ ਬੰਦ। ਜੱਜ ਸਾਹਿਬ, ਗੈਸ ਮੇਰੇ ਹੱਥ 'ਚ ਥੋੜੀ ਹੈ, ਨਿਕਲ ਗਈ ਤਾਂ ਨਿਕਲ ਗਈ। ਤੇ ਮੋਟੋ, ਘਰਾੜੇ ਮੇਰੇ ਹੱਥ 'ਚ? ਜੱਜ ਸਾਹਿਬ, ਆਫਟਰ ਆਲ ਫੇਫੜੇ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਸਾੜਦੇ? ਕੀ ਮਜ਼ਾਕ ਬਣਾਇਆ ਹੋਇਆ ਤੁਸੀਂ? ਇੰਨੀਆਂ ਛੋਟੀਆਂ ਛੋਟੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਵਾਸਤੇ ਤੁਸੀਂ ਕੋਰਟ 'ਚ ਆ ਗਏ? ਉਹ ਕੁਛ ਬਰਦਾਸ਼ਤ ਕਰਨਾ ਵੀ ਸਿੱਖੋ। ਸ਼ਾਜੇ, ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਇੱਕ ਸੋਲੂਸ਼ਨ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਨੱਕ 'ਤੇ ਪੱਟੀ ਬੰਨ ਲਓ, ਖਰਾੜਿਆਂ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਬੰਦ ਹੋ ਜਾਏਗੀ। ਕੈਮਿਸਟ ਕੋਲ ਮਿਲ ਜਾਏਗੀ ਪੱਟੀ, 100% ਰਿਜ਼ਲਟ ਪੱਕਾ, ਠੀਕ ਹੈ? ਜੱਜ ਸਾਹਿਬ, ਮੈਂ ਤੇ ਨੱਕ 'ਤੇ ਪੱਟੀ ਬੰਨ ਲਾਂਗਾ, ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਗੈਸ ਰੋਕਣ ਦਾ ਵੀ ਕੋਈ ਸੋਲੂਸ਼ਨ ਲੱਭੋ। ਮੇਰਾ ਮਜ਼ਾਕ ਬਣਾਇਆ ਤੁਸੀਂ, ਹੈਂ? ਤੁਹਾਨੂੰ ਸ਼ਰਮ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ? ਆਰਡਰ ਆਰਡਰ ਆਰਡਰ, ਬਸ ਹੋ ਗਿਆ। ਘੱਟੋ ਘੱਟ ਆਪਣੀ ਉਮਰ ਦਾ ਤਾਂ ਲਿਹਾਜ਼ ਕਰੋ, ਕਿਉਂ ਨਿਆਣਿਆਂ ਤੋਂ ਡਰੀ ਜਾਂਦੇ? ਮੈਂ ਤਰਕੀਬ ਦੱਸ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਤੁਹਾਨੂੰ, ਹੋਰ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਸੁਣਨੀ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੀ ਦੋਨਾਂ ਦੀ। ਅਗਲੀ ਤਰੀਕ 'ਤੇ ਦੇਖਾਂਗੇ ਕਿ ਕੋਈ ਹੱਲ ਨਿਕਲਿਆ ਕਿ ਨਹੀਂ। ਤੁਹਾਡੀ ਅਗਲੀ ਤਰੀਕ ਅਗਲੇ ਮਹੀਨੇ ਦੀ 16 ਨੂੰ ਪਈ ਹੈ, ਠੀਕ ਹੈ? ਨੈਕਸਟ ਕੇਸ, ਗੁੰਜਨ ਕੌਰ ਵਰਸਿਸ ਰਣਬੀਰ ਸਿੰਘ। ਜੱਜ ਸਾਹਿਬ, ਮੈਂ ਭਗਵਾਨ ਸਿੰਘ ਅਤੇ ਇਹ ਨੇ ਮੇਰੇ ਕਲਾਇੰਟ ਮਿਸਟਰ ਰਣਬੀਰ ਸਿੰਘ। ਸਰ, ਮੈਂ ਈਸ਼ਵਰ ਜੀ ਅਤੇ ਮੈਂ ਗੁੰਜਨ ਕੌਰ ਹੋਰਾਂ ਦਾ ਕੇਸ ਦੇਖ ਰਿਹਾ। The court is adjourned for lunch. ਤੁਸੀਂ ਜ਼ਰਾ ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਸੁਣੋ, ਤੁਹਾਡਾ ਨਵਾਂ ਕੇਸ ਹੈ, ਨਵੀਂ ਹੀਅਰਿੰਗ, 20 ਦਿਨਾਂ ਬਾਅਦ ਤੁਹਾਡੇ ਕੇਸ ਦੀ ਸੁਣਵਾਈ ਹੈਗੀ ਹੈ, ਠੀਕ ਹੈ? ਤਾਰੀਖ ਤੇ ਤਾਰੀਖ, ਤਾਰੀਖ ਤੇ ਤਾਰੀਖ, ਤਾਰੀਖ ਤੇ ਤਾਰੀਖ, ਤਾਰੀਖ ਤੇ ਤਾਰੀਖ,
इंसाफ तक कदे मिले ही नहीं, मिली तो बस तारी। हुण इहनू की हो गया? सारे दे कोल धक्का हुंदा देखिया नहीं जांदा जी, इसलिए इहदे विच सनी लियों दी सनी दियोल दी आत्मा आ जांदी है जी। पर इत्थे किहदे नाल धक्का हो रिहा है? इहनां नाल सर, जिन्हां नूं तारीख ते तारीख मिल रही है। पर इह तां कोर्ट दा प्रसाद है जा साहब, फिर इहनां प्रसाद बनाउण दी की लोड़ है, जिहड़ा हर तारीख ते बेही बंडणा पै जे। हुण इहदे च बिनू ढिल्लों दी आत्मा आ गई जी। ओ नहीं नहीं, तारीख ते तारीख तां सोच विचार करन लई दित्ती जांदी है, ताँ कि हले भी वक्त है, एक हो जाओ। अड तां कोर्ट ने कर ही देना है। हजूर माफी चाहूंगा, लोग सोच विचार के ते जदों अत हो जांदी है फिर कोर्ट दा दरवाजा खड़काउंदे आके। हुण इहदे च कौन बढ़ गया? मर्दानगी बढ़ गई जी। मतलब पहला ये जनाना सी। काका एथे कामे वकीलां दी तरह काम करो, नहीं तां कोर्ट चो कड्डे वकीलां दी लिस्ट विच नाम वाड़ देंगा। जा साहब मैं तां बस थोड़ा रंग जमाउण दी कोशिश कर रहा सीगा जी। बल्ले बल्ले बल्ले, शाबाशी कलाकार साहब, अखाड़ा लग्या एथे ते दर्शक बैठे हैं, है ना? नहीं नहीं सर, ओ गल इदां वी मैं कोर्ट दा वातावरण शुद्ध करन दी कोशिश कर रहा जी। वाह, बहुत वधिया वातावरण शुद्ध कीता है तुसी, पर जे दोबारा इदां दी कोशिश कीती तो मैं तेरी जिंदगी दे विच प्रदूषण भर दांगा, समझे? हेलो, आ फड़। चीयर्स। देख रणबीर, मेरी तो तेनों यही सलाह है कि तू तो तेरी पत्नी आपस में समझौता कर लो। ज़्यादातर डिवोर्स केसिस दे विच हुंदा इसे तरह ही है, इधर तू मेरे को पैसे लटाई जा रहे हैं, उधर तेरी पत्नी उहदे को पैसे लटाई जा रही है। थक हार के करना तो समझौता ही पैना, जा फिर इदा कर थोड़े जे पैसे होर ला, अपने गल चो रस्सा कढ़वा लै। गल पैसों की नहीं भाजी, मैं उन्हें सीधा करना, उसकी हिम्मत किवें हुई मेरे ते केस करन दी? बहुत तेज बनती है ना वो, उसकी बैंड मैं बजाउणी है हुण, तुसीं मैनूं दसो करना की है। तू बहुत वड्डी गलती कर गया। मतलब? मतलब तैनूं घर दे विच रह के उहदा बैंड बजा देना चाहीदा सी, तू घर क्यों छड्या? पर मैनूं तां भाजी सद्दण घर छड्डे नूं, मैं घर वापस किवें जाऊँगा? देख रणवीर, जिन्ना चिर तेरे डिवोर्स का कोई फैसला नहीं आ जाता उन्ना चिर तैनूं कोई भी तेरे घरों आने जाने तो नहीं रोक सकता। बस हुण एक काम कर, जाके अपने घरे अपने घर वाले दीयां खुशियां नूं अग ला दे। जेरा बंब सुट मार दूगा बलिए, तेरा बापू वाला गैंता नहीं, जेड़ा चौक विच खड़े नूं भी चक लू, तेरा भाई अगर गैंता नहीं। हाँ की? क्यों? मेरा घर, मैं अंदर आना? नहीं, चला जा या मैं पुलिस नु बुलावा। मैं डर गया। जेरा बम सुट मार दूगा बलिए, तेरा बापू ऐला देता नहीं, जेरा चौंक विच खड़े नु ही चक लू, तेरा भाई करेंता नहीं। यार तेरा गली विच केड़े लांदा रहूंगा, ठोक दूंगा सला जड़ा तीन पंज कहूगा, जेड़ी मार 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 मार, जेड़ी मार मार लाशा पादू बलिए, तेरी बेबिया कुछ चेंता नहीं। मेरे दोस्त ने, साड़ी पार्टी चल रही है, प्लीज लीव।
मेरे दुश्मन ने मेरा डिवोर्स केस चल रहा। प्लीज लीव। तुसी रुको, रणबीर तू जा। मैं नहीं कहते जाता, इन्हें संगतानु कह जगराता खत्म हो गया। वधो हुण कोई नहीं जाएगा, तू जा। ए मेरा घर सो मेरी मर्जी चल। तुसी जानते हो पंजाबी समझावा। तू किसी भी हाल च नहीं जीतेगा मैथों। हुण तां जित हार दी गेम हो की रहूगी। तेरी इस हरकत तो मैं नहीं डरन वाली। मिस हो गया। चल कोई नहीं, वैसे भी प्यास लगी सी, पानी पी लूंगा। गुंजन जी, गुंजन जी, ये की कीता तुसी? कोर्ट दे विच डाइवोर्स का केस चल रहा है, डाइवोर्स का, ते तुसी कुड़ियां इन्नी खतरनाक ते भयानक गल्लां कित्थों कढ लैंदी है तुसी? I'm sorry, मेरे दोस्तां दे सामने मेरी कारिज मेरी इन्नी बेइज्जती कीती, मैं आपे तो बाहर हो गई। मैडम जे ज़्यादा आपे तो बाहर होवोगे ना तो टाइम नहीं लगना, बहुत जल्दी घर तो बाहर हो जाओगे। तुहानू पता है तुहाडे पति देव ने तुहाडे हसबैंड ने तुहाडे खिलाफ कंप्लेंट नहीं कीती, उन्हें बयान दिता है कि एक एक्सीडेंट सी, हादसा सी। इहदा मतलब समझ की है, की मतलब होया इहदा? मतलब है कि करमिट दा जवाब तपते हुए पत्थर दे नाल दऊगा। हुण की करिए? अरे सॉरी सॉरी सॉरी, कोई ना आजा। गुंजन जी माई फ्रेंड दलेर, अरबापति दोस्त है मेरा। ए बिजनेस दे विच चला गया, बड़ा बंदा बन गया, पैसा कमा लिया, बड़े बंदियां नाल ही बैठना उठना है तां बड़े बंदियां नहीं मिलदा सिर्फ। पर असीं डेली लंच इकट्ठे करदे आ, अज सानू ज्वाइन करो तुसीं लंच ते। प्लीज ज्वाइन अस। नहीं नहीं थैंक्स, मैं चलदी आ, तुसीं बस हुण केस संभाल लवो, किते होर ना बिगड़ जाए। नो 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 वरीज नो वरीज, टेंशन लैनी नहीं तुसीं, कोर्ट दे विच उन्हूं मैं संभाल लवांगा, पर घर दे विच तुसी उतो संभल के रहना है, ठीक है? ख्याल रखना है तुसी, ते खास तौर ते रात नूं सौण लगे दरवाजा बंद करके सौना है, ओके? समझ गए मेरी गल ना तुसी? ठीक है, हुण तुसी जा सकते हो, बाय। सीज सीज। सोहणी है यार। है खतरनाक भी है। Cheers. Yes. Very interesting, huh? एकदम तड़ी नवी क्लाइंट वर्गा। कौन चंदी लव मैरिज है,
पहले जड़े दा हसबैंड आ उहदे नाल ना प्यार दा राह बनिया, दिल तो दिल दा रास्ता। ते हुण इट कोते दा वैर है, कल ही अपने घर वाले नूं चौपड़ के हटी है। सच्ची? पर यार कुड़ी बड़ी प्यारी लगी यार। प्यारी न्यारी, एहो जी प्यारी सूरत नाल किसे नूं भी प्यार हो सकता है। बट वेरी डेंजरस, खतरनाक बहुत है यार। स्टोरी बड़ी मजेदार है यार, अजे ड्रिंक विच इहदा भी मजा लिया जावे। मैनू ऐ दस, ए मिले किथे और किदा? इन्ने इंटरेस्टिंग तरीके नाल मिले कि जदों पहली वारी दोनों दी मुलाकात हुई तो तू मैं लड़ाई झगड़े दे विच। मैं तैनू किन्नी बार समझा चुका, मेरा किसे नाल कोई अफेयर नहीं है। सारी दुनिया दे विच रोला पापा के तू मैनू बदनाम कर दिता। आ सारे फसाद दी जड़ आ तेरे चमचे दोस्त ने। कच्चे कन्ना वाली ना होवे तां। ओए ओए, ए तां बेचारी कच्चे कन्ना वाली आ, पर तू तां कच्चे कैरेक्टर वाला है। ओ हेलो, पागलां दे मोहल्ले दी प्रधान, जुबान संभाल के गल करी साडे नाल, बड़ी आई कैरेक्टर दसण वाली। तू जज लगी इत्थे? जज हुंदी तां एदां दे सारे डंगर काले पाणी चुंदे। तोडे वर्गे लोकां दा फैसला असीं हुणे ही कर देंगे। दो चित्तर पैणगे ते सारी चर्बी निकल जानी है। मैं वैसे औरतां ते हाथ नहीं चकदा, पर तेरे वर्गे डंगरां वाली कोई लिहाज भी नहीं मेरे कोले। बहुतियां छाला ना मार, साडे शहर च वैसे भी हॉस्पिटल घट ने डंगरां दे। वीरे छड्ड यार, क्यों इन्हां दे मूंह लगदा? इन्हां ने तां अपने खानदान वर्गे दोस्त लब्भे ने सारे। हां, इन्हां नूं तां दाज विच रस्सा देना चाहीदा सीगा। तू मेरे पति ने थप्पड़ मारा? तेरी हिम्मत किद्दा हुई? नताशा, मैं तेनू सपोर्ट कर रही हूँ, ऐसे लायक है। मैं दी पत्नी हाँ, ये फैसला मैं करांगी किस लायक है। शुभू, मैं बहक गई सी, इन सारे ने साड़ी सिचुएशन का फायदा चुकया तो सानू लड़ाता। ये दोस्त नहीं, ये तो जल्लाद नहीं, जल्लाद। की? मैं जल्लाद? पिछले चार दिनों तो इनू मारन दे नवे नवे तरीके तू गूगल ते लभदी पई सी, ते मैं जल्लाद। तुहानू दोनों नू ता सूली ते चढ़ा देना चाहिए है। अज तो बाद दोबारा गलती नाल भी मैनू नहीं मिलना, वरना मरो। शिबू। जब पहली मुलाकात इदा दी होए तो स्टोरी यार उत्थे ही खत्म होनी चाहिए। ए दुबारा किद्दां मिल गए? उस तो भी बड़ी गल है, दोस्त किद्दां हो गए? जिवें तेरा इंट्रस्ट बनया होया ना कहानी दे विच, मैनूं लगदा गॉड दा भी इन्हां दी कहानी दे विच इंट्रस्ट बन गया सी। आ गुंजन नूं चाहीदा सी एक रेंट ते रूम। उहने एक दिन अखबार दे विच इश्तिहार पढ़िया कि एक थिएटर आर्टिस्ट नूं पार्टनर चाहीदा अपने रूम दे विच रहण लई, उहदे नाल किराया सांझे हो जाऊगा, कूल शांत। गुंजन ने पढ़िया ते बैग चक के पहुंच गई। हैप्पी, ए जालिम दुनिया सानू कदे भी इक नहीं होन देवेगी, पर मैं तेनू बहुत प्यार करदी आ। ए दुनिया भावें जिन्ना मर्जी जोर ला लवे, पर जे असी इत्थे ना मिले, असी उपर जाके जरूर मिलांगे। मैं जा रही हां। नहीं, जा रही हां मैं। नहीं, मैं जा रही हां। तेरे तो बिना रहना मैं भी नहीं उड़ा। रुचि, हाय। हाय यार, तू कॉल ही नहीं कीती। मैनू लगे तेरा अरेंजमेंट हो गया होना, मैं हले कल ही किसी होर नूं रख लिया। हाँ यार, तेरा नंबर डिलीट हो गया सी, मैं सोचा कि मिलके चांस लें दिया। होन की करेंगी? पता नहीं, कोई तो रास्ता निकल आऊगा। पर कितों निकलूगा, इन्ना सौखा थोड़ी है रास्ता कढ़ना। तू एक काम कर, मेरे फ्रेंड ना रह ला। फ्रेंड ना? मेरे भ्रामा वर्गा है, नाले शरीफ भी है। ए ते शरीफ? हाँ हाँ हाँ, इन्हें मैंने सब कुछ दस दिता है। वड़े वड़े शहरां च छोटियां छोटियां गल्लां हुंदियां रहिंदियां ने। पर रुचि, मैं इहदे नाल किवें रहांगी?
या दो चार दिन एडजस्ट कर ला, फिर मैं कोई चक्कर चलानी हाँ। एक कुछ नहीं कहेगा तेनू, एक कोने सुता रहेगा। तुसी सुते नहीं? मैं भी सारी रात नहीं सुता। मेरे दोस्त पता मैनू की कहंदे आ, रात नू बैड तो गिर जांदा ते कदे साइकिल चलाउण लग जांदा, कदे तुरन लग जांदा। झूठ बोलण दी भी हद हुंदी आ कोई? वैसे तुसी भी नहीं सुते? हाँ मैं सुनिया कहंदे नवे घर जाके तां जानवरों भी पहले तेरी नींद नहीं आती। हसपो थोन मेरे तो डर लगता, बहुत शरीफ हाँ मैं। रोज सवेरे उठ के ना मैं सैर कर जाना खुली ऑक्सीजन में, चलोगे मेरे नाल? चलते हाँ, शायद थोड़ा मूड ठीक हो जाए। मेरी भी नींद खुल जूगी। चलिए कल तुम मैं आए तो नहीं कहोगे? ये क्यों कह रणबीर, तेरे नाल रेंदे रेंदे ना मैं तेरे बच्चे की मां बन गई। हूँ या तो मेरे नाल ब्याह करा ले या फिर मैनू जहर दे दे। ऐ नहीं हो सकता। क्यों? मैं इंसान पहचान च इन्नी गलती नहीं कर सकती। की मतलब? या तू ते वर्गी नहीं हो सकती या फिर मैं तेनू ते वर्गी कर नहीं सकता। शट अप रणबीर। सवेरे सवेरे इन्ने वधिया मौसम च ना मलाई वर्गी कुड़ी नाल चाह पीने का स्वाद भी हो रही है। हो रहा है मतलब? मतलब यारा दोस्तों ने चाह बथेरी पीती आ, पर जिहड़ा स्वाद ठोटे ना चाह पी के ना मजा आ गया। मैं सोच रही हाँ तुसी कल्ले किवें रहिंदे सी, किन्ना शौक है तुहानू गल्लां करन दा? वैसे तुसी कम की करदे हो? एड एजेंसी च 9 to 5 जॉब। ते मैं 5 to 11, फिर तो बहुत घट्टो घट्ट मिलिया करांगे। ते संडे नूं तुसी इत्थे मलाई वर्गी कुड़ी नाल चाह पी के कुछ होर ही मजा लिया करे। चीयर्स। फिर चाह दियां चुस्कियां सांझियां होईयां, गार्डन बाग दे विच दौड़ा लगाईयां गईयां, जॉगिंग कीती गई ते हौली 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 दोस्ती गूढ़ी हुंदी गई। यार दौड़ते रहोगे या कितने ब्रेक भी लगूगी? लगियां ना ब्रेकां लगियां, गुंजन जॉब करती सी, गुंजन दी अचानक तरक्की होगी ते जिम्मेवारी लगी कि उन्हें एक महीने लिए बाहर जाके जॉब करनी पौगी ते गुंजन मां दी धी ने खुशी खुशी स्वीकार कर लिया फिर। गुड गुड एंबिशियस गर्ल, पर उसका इन्हां दोनों दे नाल की लेना देना? दलेर यार, एक तो तू ना रोमांटिक जमा ही नहीं, यही तेरी प्रॉब्लम है, समस्या तेरी यही है। ओ मेरे वीर, मोहब्बत चीज ही ऐसी है जदों जदाइयां पैंदियां है ना फिर बंदे दा नेड़े आउण दा सबब हुंदा, जदों गुंजन वापस आई तां सिचुएशन ही चेंज हो चुकी सी। ओए रणबीर, गुंजन आई है। गुंजन? अच्छा ओ आ गई। आ गई, जा भाजा मेरे यारा। ओ तू वापस आ गई, मैनूं दस्या भी नहीं, मैं तैनूं एयरपोर्ट लैण आउंदा।
चाबी घूमगी ना, चाबी लेना ही है। नाले समान कितने तेरा? मैं घर तो ही आ रही हूँ। बदले बदले सरकार नजर आते ने, घर की बर्बादी के आसार नजर आते ने। मैं घर छड़ रही हूँ। तू फ्लैट का रेंट नहीं दिता? एक तरीका है पैसे बचाने का, ब्याह करवा ला मेरे नाल। ठीक हाँ। ओए होए, ओ बधाइयां जी, पेड़े शेड़े खाओ, तुसी प्रेग्नेंट हो। हाँ, ओए की होया, मुँह तो मिठा कराउणा ही पैणा है, ऐदां नहीं मैं जान देना। नाले तेरी डिलीवरी ते मैं आप करांगी अपने हत्थां नाल। पर साडा व्याह तां कल सवेरी होया जी। हाँ? की मैं ना स्ट्रॉंग हूँ? चुप कर, ऐ नहीं हो सकता, कुदरत नहीं हो सकता। हाय हाय, आजकल दे मुंडे कुड़ियां सबर तो है ही नहीं। ओ कट्टो कट्ट, व्याह होने तक तो रुक जाना सी, ना एड्डी कादी आखर चढ़ी सी तुहानू। हाय, साडे जमाने च तो हफ्ता हफ्ता देखते भी नहीं सी हुंदे। शकल तुसी की समझे? सॉरी सॉरी डॉक्टर मैम, थानू गलत रिपोर्ट मिली है, इना दी असली रिपोर्ट ए है, दोनों दा नाम सेम होन करके मैनू कंफ्यूजन हो गई सी। बेवकूफ। सॉरी मैम। ओ ना, एक्सीडेंटली हो गया है। तुसी टेंशन ना लो, तुहाडा ते सिर्फ पेट ही खराब है। कोई गल नहीं, मैं दवाई लिख दी है, तुसी ले लियो। ते ना डिलीवरी दे टाइम ना मेरे कोल ही आना है, ओके? सानू भी तो सेवा दा मौका मिलना चाहिए कि नहीं? हुण ब्याह तो हो ही गया, ते सोचो कुछ। कुदरती डॉक्टर ते वकील नू अपने पेशेंट ते अपने क्लाइंट बारे सारा कुछ पता होंदा है। जब वेरी फर्स्ट डे मेरे ऑफिस दे विच आई ना, तब मैं कहा मैडम बैठो, सिट डाउन प्लीज एंड टेल मी योर स्टोरी इन डिटेल। ते बस शुरू हो गई ना कहन ते भज्जी जावे जिवें फ्रंटियर मेल जांदी हुंदी है। मैनू डर लगे भी अपनी कहानी दसदी दसदी इन्नी स्पीड ते किते साह लेना ही ना भुल जी। मैं कहा मैडम रुको रुको, थोड़ा मोटा दम ले लो, अद्धा घंटा होगा थोनू बोलदिया नू, हुण मेरा टाइम खत्म है, जे इस तों बाद बोलना तो पर मिनट के हिसाब न चार्जेस लगन गए। मैनू आए सी पर मिनट का सुन के भज जूगी, पर ना फिर शुरू हो गई दगड़ दगड़ दगड़, फुल स्पीटा दे फुल स्पीटा दे। ते आपा सारी कहानी सुन ली ते अपनी जांदी बन गई फिर। अच्छा जी, तो बिल किन्ने दा बने उस दिन? आई थिंक दैट वाज 15,000 ओनली। यार दोनों तो किराए तो सीगे, फिर इना को इना बड़ा बंगला कितों आ गया? माई डियर फ्रेंड, एदे पिछे एक बहुत सैड खुश खबर ही है। तेरी दादी किन्नी चंगी लगती पई है, किन्नी घट उम्र च चली गई, सिर्फ 91 साल च।
आखरी टाइम च भी तेनू याद कर रही सी। कहंदी गुंजी गुंजी मेरी बच्ची किथे है तू। इन्ना प्यार, पूरे 5 करोड़ की प्रॉपर्टी छड़ के गई तेरे लिए। कहंदी मेरी गुंजन नू दे देना, बड़ी चंगी सी तेरी दादी। ना मेरी बच्ची ना, सबर कर। सानू ये पैसे नहीं चाहिए सी दादी, असी की करांगे। हाँ बस तुसी वापस आ जाओ दादी। वाह मेरे रब, वाह। दादी बिल्कुल यही कहती सी कि गुंजन नू ये पैसा नहीं चाहिए, इसलिए उन्होंने काफी जायदाद ट्रस्ट दे नाम कर दिती है। दादी किन्नी कर दिती? 95% ट्रस्ट दे नाम ते थोड़े लिए पूरा 25 लाख रुपया छड़ के गए ने। दादी बुड्ढी ते केस कर दिंदी जो जिंदा हुंदी। असी कोई मंगते हैं? साड़ी भी कोई इज्जत है? साड़ी वल कुछ भी सुट देगी ते असी चक लवांगे ना? लॉयर दे नाल कोई सेटिंग करके जे असी वसीयत नू उल्टा कर दईए ते गॉड सानू पनिश ता नहीं करांगे? तुसी कुछ बोलदे क्यों नहीं? अरे ए पैसा भी बहुत कुत्ती चीज है यार, जे होवे ता मुसीबत, ना होवे ता मुसीबत। जदों रब मेहरबान हुंदा ना, ओदा बंदा पूरा चढ़दियां कलां च हुंदा, ओदों नहीं ओदे कुछ चेते ते हुंदा। होया ए कि इक तां मरदी होई पैसा देगी ते दूजी जिउंदे जे। किदा अपना मतलब? मेरी बॉस दा है बड़े सालां तो बंद पिया सी। तुहानू पता है मनजीत मैडम ने भी अपनी जिंदगी किराए ते ही शुरू कीती सी। ओ जानदी है अपने घर दी कीमत, इस करके ओ इस घर नू किसी ऐसे बंदे नू वेचना चाहुंदी सी जिन्हों एदी ओनी ही चाह होवे, पावे 2 पैसे कट मिलन। लगता है साड़ी किस्मत च यही घर लिखी है। पर घर है कि नहीं? 25 लाख हुण दे देवांगे, बाकी दे हौली हौली। पर किवें दे देवांगे? मैनू यकीन आ। पिया तू अब तो आ जा आ जा आ जा। दलेर
ਜਦੋਂ ਦੋ ਪਿਆਰ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਮਿਲਦੇ ਹੈ ਨਾ, ਜਦੋਂ ਕਿਸੇ ਦਾ ਘਰ ਵੱਸਦਾ ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਬਹੁਤ ਖੁਸ਼ੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਆਈ ਐਮ ਵੈਰੀ ਹੈਪੀ। ਖੁਸ਼ੀ ਤੇ ਤੈਨੂੰ ਉਹ ਵੀ ਕਿਸੇ ਦਾ ਘਰ ਵਸਾ ਕੇ, ਇਹ ਗੱਲ ਕੁਛ ਹਜਮ ਨਹੀਂ ਹੋਈ। ਚੱਲ ਛੱਡ ਓਏ, ਅੱਗੇ ਵੱਧ। ਕਹਿੰਦੇ ਜਦੋਂ ਰੱਬ ਦਿੰਦਾ ਨਾ ਉਦੋਂ ਫਿਰ ਛੱਪੜ ਪਾੜ ਕੇ ਦਿੰਦਾ। ਰਣਵੀਰ ਹੂ ਵਾਜ ਦਾ ਥੀਏਟਰ ਆਰਟਿਸਟ, ਉਹਨੂੰ ਇੱਕ ਜੋਬ ਮਿਲ ਗਈ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਕੰਪਨੀ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਤੇ ਗੁੰਜਨ ਨੇ ਘਰ ਸਾਂਭ ਲਿਆ, ਘਰ ਨੂੰ ਸੰਵਾਰਨ ਲੱਗ ਗਈ, ਪੂਰੀ ਮਿਹਨਤ ਕੀਤੀ। ਇੰਨੀ ਦੋਨਾਂ ਨੇ ਮਿਹਨਤ ਕੀਤੀ, ਸਾਰਾ ਕਰਜ਼ਾ ਲਾਤਾ। ਫਿਰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣੇ ਇੱਕ ਪੁਰਾਣੇ ਦੋਸਤ ਸੈਂਟੀ ਨੂੰ ਸੱਦਿਆ, ਉਹਨਾਂ ਆਪਣੇ ਘਰ ਦਾ ਨਕਸ਼ਾ ਬਦਲਵਾਇਆ, ਉਹ ਤੋਂ ਇੰਟੀਰੀਅਰ ਡਿਜ਼ਾਈਨ ਕਰਵਾਇਆ। ਇੰਨਾ ਸੋਹਣਾ ਘਰ, ਜਿਹੜਾ ਕਦੇ ਮਕਾਨ ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਉਹ ਘਰ ਲੱਗਣ ਲੱਗ ਗਿਆ। ਜਦ ਘਰ ਬਣ ਗਿਆ ਫਿਰ ਪਾਰਟੀ ਦੇਣੀ ਤਾਂ ਬਣਦੀ ਸੀ ਨਾ। ਲਵੀ ਲਵੀ ਨਾਥ, ਲਵੀ ਲਵੀ ਨਾਥ। ਵੇਖਿਆ ਫਿਰ ਹਾਰ ਗਏ ਨਾ ਤੁਸੀਂ, ਏਦਾਂ ਹੀ ਕਰਦੇ ਹੋ ਤੁਸੀਂ। ਚਲੋ ਇਸ ਹਾਰ ਤੇ ਮੇਰੀ ਇੱਕ ਤਾਰੀਫ ਤਾਂ ਕਰਨੀ ਬਣਦੀ ਹੈ ਨਾ। ਬਸ ਇੱਕੋ ਜੀ, ਤੁਹਾਡੀ ਤਾਰੀਫ, ਸਾਰੀ ਉਮਰ ਤੁਹਾਡੀ ਤਾਰੀਫਾਂ ਹੀ ਕੀਤੀਆਂ ਨੇ। ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੀ ਡੋਲ ਹੋ, ਮੋਸਟ ਬਿਊਟੀਫੁਲ ਇਨ ਦਾ ਵਰਲਡ ਹੋ ਮੇਰੇ ਵਾਸਤੇ। ਤੁਹਾਡੇ ਤੋਂ ਚੰਗਾ ਕੋਈ ਹੈ ਹੀ ਨਹੀਂ ਦੁਨੀਆ ਵਿੱਚ। ਜੋ ਪਿਆਰ ਤੇ ਖੁਸ਼ੀ ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਦਿੱਤੀ ਕੋਈ ਹੋਰ ਦੇ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ ਸੀ ਮੈਨੂੰ। ਖੁਸ਼ ਹੋ ਜੀ ਜਾਂ ਹੋਰ ਝੂਠ ਬੋਲਾਂ। ਲਵੀ ਲਵੀ ਨਾਟ, ਲਵੀ ਲਵੀ ਨਾਟ। ਤੁਸੀਂ ਤਾਂ ਹਾਰ ਗਏ, ਕੀ ਕਰੋਗੇ? ਚਲੋ ਮੇਰੇ ਲਈ ਗਾਣਾ ਗਾਓ। ਤੇਰੀ ਨੀਂਦ ਚੁਰਾ ਲੂੰਗਾ, ਤੇਰਾ ਚੈਨ ਚੁਰਾ ਲੂੰਗਾ, ਤੈਨੂੰ ਖੋ ਕੇ ਤੇਰੇ ਤੋਂ ਆਪਣਾ ਬਣਾ ਲੂੰਗਾ। ਕੋਸ਼ਿਸ਼ਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਵੀ ਨਾ ਨਿਕਲੂ ਐਸਾ ਦਿਲ ਵਿੱਚ ਸੁਣੀਏ ਮੈਂ ਵੜਿਆ, ਸਾਰੀ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਰੰਗ ਫਿੱਕੇ ਲੱਗਣੇ ਤੈਨੂੰ ਪਿਆਰ ਮੇਰੇ ਦਾ ਜੋ ਰੰਗ ਚੜਿਆ, ਸਾਰੀ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਰੰਗ ਫਿੱਕੇ ਲੱਗਣੇ ਮੇਰੇ ਪਿਆਰ ਵਾਲਾ ਰੰਗ ਜਦੋਂ ਚੜਿਆ। ਕਿੱਥੋਂ ਲਿਆਏ ਪੀਸ? ਲੰਡਨ ਤੋਂ। ਅੱਛਾ, ਬਸ ਸੁਣੇ। ਕੀ ਹੋਇਆ? ਨਾ ਤੂੰ ਲੰਡਨ ਕਦੋਂ ਜਾਏਗੀ? ਇੰਨਾ ਤਾਂ ਚੱਲਦਾ ਹੈ, ਕੀ ਫਰਕ ਪੈਂਦਾ ਹੈ? ਮੈਨੂੰ ਫਰਕ ਪੈਂਦਾ? ਜਦ ਤੂੰ ਮੇਰੇ ਬੌਸ ਦੀ ਵਾਈਫ ਨੂੰ ਝੂਠ ਬੋਲਦੀ ਹੈ ਨਾ ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਫਰਕ ਪੈਂਦਾ। ਤੈਨੂੰ ਕਿੰਨੀ ਵਾਰ ਸਮਝਾਇਆ ਗਿਆ ਫੜਾ ਥੋੜੀ ਘੱਟ ਮਾਰਿਆ ਕਰ। ਤਾਂ ਕੀ ਕਹਿੰਦੀ? ਚੋਰ ਬਾਜ਼ਾਰ ਤੋਂ ਲਿਆਈ ਆ? ਸਾਰਿਆਂ ਸਾਹਮਣੇ ਬੇਇੱਜ਼ਤੀ ਕਰਾਤੀ ਮੇਰੀ। ਬੇਇੱਜ਼ਤੀ? ਓ ਓ ਮਿਸਿਸ ਅਗਰਵਾਲ ਕਿੰਨਾ ਝੂਠ ਬੋਲਦੀ ਆ, ਉਹਦਾ ਕੀ? ਉਹ ਅਮੀਰ ਲੋਕ ਨੇ, ਉਹ ਝੂਠ ਬੋਲ ਸਕਦੇ ਆ, ਆਪਾਂ ਉਹਦੀ ਬਰਾਬਰੀ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ। ਮੇਰੇ ਤੇ ਮੇਰੇ ਘਰ ਦੇ ਬਾਰੇ ਕੋਈ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਬੋਲੇਗਾ। ਗੁੰਜਨ ਨੂੰ ਨਾ ਗੱਲ ਗੱਲ ਤੇ ਆਪਣੇ ਘਰ ਦੀ ਤਾਰੀਫ ਸੁਣਨ ਦੀ ਆਦਤ ਹੋ ਗਈ ਸੀ। ਯੂ ਨੋ ਲੇਡੀਜ਼ ਹੈਬਿਟ, ਭੋਲੀ ਹੈ ਵਿਚਾਰੀ। ਯਾਰ ਪਤੀ ਪਤਨੀ ਵਿੱਚ ਛੋਟੀ ਮੋਟੀ ਲੜਾਈ ਤਾਂ ਹੁੰਦੀ ਰਹਿੰਦੀ ਹੈ, ਪਰ ਇਹ ਡਿਵੋਰਸ ਤੱਕ ਗੱਲ ਕਿੱਦਾਂ ਪਹੁੰਚ ਗਈ? ਤੈਨੂੰ ਸੁਣ ਕੇ ਹੈਰਾਨੀ ਹੋਊਗੀ ਕਿ ਮੈਂ ਅੱਜ ਤੱਕ ਦੇ ਆਪਣੇ ਹੁਣ ਤੱਕ ਦੇ ਐਕਸਪੀਰੀਅੰਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਕੇਸ ਲੜੇ ਹੈ ਜਾਂ ਸੁਣੇ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਸੇ ਵੀ ਡਾਇਵੋਰਸ ਕੇਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਵੱਡਾ ਕਾਰਨ ਨਹੀਂ ਸੀ, ਛੋਟੀਆਂ ਛੋਟੀਆਂ ਗੱਲਾਂ, ਨਿੱਕੀਆਂ ਨਿੱਕੀਆਂ ਗਲਤ ਵਹਿਮੀਆਂ। ਕਈ ਵਾਰੀ ਨੋਕ ਝੋਕ ਸ਼ੁਰੂ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਬਹਿਸ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਪਰ ਖਤਮ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ। ਖਤਮ ਹੁੰਦੀ ਆ ਕੇ ਕੋਰਟ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਤੇ ਕਿਨੇ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਰਣਵੀਰ ਤੇ ਗੁੰਜਨ ਲਪੇਟੇ ਜਾ ਕੇ। ਗੁੰਜਨ ਗੁੰਜਨ ਗੁੰਜਨ! ਹਾਂ ਕੀ ਹੋਇਆ? ਮੇਰੇ ਬੌਸ ਦਾ ਫੋਨ ਸੀ, ਤੇਰੀ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਗੱਲ ਹੋਈ ਹੋਈ? ਹਾਂ। ਤੂੰ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਚਾਰ ਭੇਜਿਆ? ਹਾਂ। ਹਾਂ ਤੂੰ ਚਾਰ ਦੀ ਕੰਪਨੀ ਲਾ ਰਹੀ ਆ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਵੀ ਨਹੀਂ, ਕੀ ਬੇਵਕੂਫੀ ਹੈ?
मैं तो उन्हें दसन ही वाली सी। सवेर तो कह रही हूँ कि तोड़े नाल गल करनी है। इतना तू मेरे रोज कहनी है। हुन मैं बोला? हाँ बोल। बोल हुन। दो दिन पहला तोड़े बॉस की वाइफ आई सी अपने फ्रेंड्स दे नाल। असी छोटी किटी पार्टी की सी। मैं कारता बनाया, अचार खुआया। दे वेंट मैड। फिर सारिया ने मैनु फोर्स किया, असी व्यापार क्यों ना करिए, एक फैक्ट्री लगाउंदे आ। ना हुण तू अचार बेचेगी? हाँ की होया, एदे च की माड़ा? पर ये गल मेरे बॉस कोल गई पहुंची। उन्हां दी मिसेज ने कहा कि तुसी एक बोतल च अचार भर के मैनु दे दिओ, मेरे हस्बैंड चखणगे, जे उन्हां नू पसंद आया ता ओ भी व्यापार च हिस्सेदार बन जाएंगे। की मेरा बॉस जिदी करोड़ां दी प्रॉपर्टी आ, बिजनेस चलदे आ, ओ अचार दी फैक्ट्री खोलणगे? हैं तू पागल हो गई है? पर मिसेस अग्रवाल ने ही कहा मैनू। ओ तेनू लू बना रहे आ, तेनू पागल बना रहे आ, ओ तेरी टांग खिंच रहे आ, ए वड्डे लोकां दा फिक्स करना तरीका हुंदा। तू मेरे तो सड़ रहे है? यार तू पागल तो नहीं होगी? तू बर्दाश्त नहीं कर सकता कि मैं अपनी कंपनी खोल सकती हूँ? रोड पे मेरे बैनर्स देख के हजम नहीं होना तेरे को, गुंजन पिकल्स ना? हुन बैनर्स तेरा नाम भी होगा? हाँ, तोड़े ऑफिस से ही ऐ अचार जाएगा, पूरा स्टाफ खाएगा। और ना ही क्यों, मैं ता फोटो भी दियांगी। गुंजन अचार। तेनू किन्नी वर्गा घर साफ करया कर तरीके नाल, पता किन्नी मेहनत ना बनाया, नाल तेनू कहता तू ये काम नहीं करना ता नहीं करना, बहुत सीधे तरीके ना मैं दसिया तू ये नहीं करेंगी। ओके हाँ। मैं ये करांगी। तू एदा नहीं करेंगी? मैं अग्गे वदांगी, किसी भी कीमत ते अग्गे वदांगी। जे तू अग्गे वदेगी ना, घरों बाहर कर दूं मैं तेनू। मैं करांगी। फिर भी करेंगी, जिंदगी चो बाहर कर दूं मैं तेनू। मैं फिर भी करांगी। तलाक चाहिए ना तेनू? डिवोर्स कल ही फाइल कर दा। मैं करांगी। उदी इन्नी हिम्मत, उदे मुंह तो ये गल निकली किदा? मैं अपनी सारी दुनिया छड़ दित्ती इहदे नाल दुनिया वसाउण लई, ते ऐसे ला पावे कुछ भी कह लेंदा मैं बर्दाश्त कर लेंदी, पर डिवोर्स? उन्हों की लगा कि ओ मैनू एडी वड्डी धमकी दे के डरा देवेगा? अज ए जो कुछ भी है साढ़े दोनों करके है, जे ओ मैनू छड़ सकता है तो मैं भी ओनू छड़ सकती हूँ। ओ की मैनू डिवोर्स देवेगा, मैं ओनू डिवोर्स देंगी, इनू तो सबक सिखाना पेगा। कि अचार दे लिए डिवोर्स? कोदिया भार तो निकलिया अचार। डियर दलेर, औरतां बड़ा कुछ बर्दाश्त कर जांदियां, पर निक्कियां निक्कियां गल्लां कई बारी बर्दाश्त नहीं करदियां। सो जे औरत नाल जनानी नाल गल करनी होवे ना, तो संभल के करनी चाहीदी है। मुँह चो निकली गल ते कमान चो निकलिया तीर किते दा जाके बजदा ही है, ते सिद्धा बजिया जाके कोर्ट दे विच।
मैं भी आ जाना कोर्ट विच। कमेंट्री तो तेरी बतेरी सुन ली, हुण लाइव टेलीकास्ट भी देखा। श्योर श्योर, जद मर्जी, तेरी अपनी दा कोर्ट है। लेट्स गो। बैजा बैजा, अगे तो दस की होऊगा। स्वादां दे फटिया, अगे की होऊगा। बम तमाका। ओ प्रेस वाली गल याद है, प्रेस वाली जिहड़ी लाई सी ਉਹਦਾ ਸੇਕ ਉਹਦੀ ਅੱਗ ਹਾਲੇ ਤੱਕ ਮੱਠੀ ਨੀ ਪਈ, ਜ਼ਖਮ ਤਾਜ਼ੇ ਨੇ। ਦੇਖ, ਰਣਵੀਰ ਨੇ ਪੁਲਿਸ ਕੋਲ ਰਿਪੋਰਟ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ, ਇਟ ਮੀਨਸ ਉਹ ਆਪਣੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਬਦਲਾ ਲਊਗਾ। ਅੱਜ ਉਸ ਕਾਕੀ ਨੇ ਹੋਸਪਿਟਲ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਡਿਸਚਾਰਜ ਹੋਣਾ, ਸਿੱਧਾ ਜਾਊਗਾ ਘਰੇ। ਅੱਜ ਦੀ ਰਾਤ ਕਿਆਮਤ ਦੀ ਰਾਤ ਹੈ। ਲੈ ਦੇਖ ਲਾ, ਆਇਆ ਕੋਰਟ। ਅੱਛਾ, ਸੱਦੀ ਕਹੀ ਜਾਂਦੀ ਕੋਰਟ ਦੇਖਣੀ ਆ। ਇੱਧਰ ਪਾਰਕਿੰਗ। ਅੱਛਾ ਪੂਰਾ ਆ, ਦੋ ਮਿੰਟ ਮੈਂ ਆਇਆ। ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਭਗਵਾਨ ਜੀ। ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ। ਅੱਜ ਤਾਂ ਟਾਈਮ 'ਤੇ ਆ ਮੈਂ। ਟਾਈਮ 'ਤੇ ਤਾਂ ਹੈਗਾ, ਪਰ ਆ ਕਿਹਦਾ ਟਾਈਮ ਚੱਕੀ ਫਿਰਦਾ ਹੈ? ਕੌਣ ਹੈ ਜੀ? ਹਾਂ, ਮੇਰੀ ਸੈਕਰੇਟਰੀ ਆ ਜੀ, ਆਫਿਸ ਤੋਂ ਆ ਜੀ। ਸੈਕਰੇਟਰੀ ਹੈ ਜਾਂ ਕੋਈ ਖਾਸ ਹੀ ਹੈ? ਨਹੀਂ ਜੀ, ਸੈਕਰੇਟਰੀ ਆ ਜੀ। ਦੇਖੀ ਕਿਤੇ ਗੜਬੜ ਨਾ ਕਰਦੀ ਕੋਈ। ਨਹੀਂ ਭਾਅ ਜੀ, ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੇ ਵਕੀਲ ਥੋੜ੍ਹੇ ਥੋੜ੍ਹਾ ਲੁਕਾਉਂਗਾ ਕੁਛ? ਵੈਸੇ ਮੈਂ ਸੁਣਿਆ ਡਾਕਟਰ ਦੇ ਵਕੀਲ ਤੋਂ ਗੱਲ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ। ਵੈਰੀ ਗੁੱਡ, ਵੈਰੀ ਗੁੱਡ। ਦੋਸਤ ਆ ਜੀ, ਕੋਰਟ ਦੇਖਣ ਆਈ ਸੀ। ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਪਾ ਦਿੰਦੇ ਛੱਬੀ। ਮਤਲਬ ਮਜ਼ਾਕ ਕਰ ਰਿਹਾ ਸੀ। ਹੈਲੋ ਸਰ। ਹੈਲੋ, ਕਾਂਗਰਸ ਪਹਿਲਾ ਕੇਸ ਆਪਣਾ ਹੀ ਲੱਗਣਾ ਹੈ ਜੀ। ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ, ਦਿਲ ਚ ਠੰਡ ਪੈ ਗਈ। ਹਾਂਜੀ, ਤੁਹਾਡੇ ਤਾਂ ਦਿਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਠੰਡ ਪੈ ਗਈ, ਮੈਨੂੰ ਤਾਂ ਅੱਗ ਹੀ ਲੱਗ ਗਈ, ਭਾਂਬੜੀ ਮੱਚ ਗਏ ਨੇ। ਗੁੰਜਨ ਜੀ, ਮੈਂ ਜੋ ਜੱਜ ਨੂੰ ਕੇਸ ਫਾਈਲ ਕਰਕੇ ਭੇਜਿਆ, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਲਿਖਿਆ ਤੁਸੀਂ ਬੁਰੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਟੋਰਚਰ ਹੋਏ ਹੋ, ਤੁਹਾਡਾ ਹਸਬੈਂਡ ਤੁਹਾਨੂੰ ਤੰਗ ਕਰਦਾ। ਪਹਿਲਾਂ ਕੀ ਸੀ ਤੇ ਕੀ ਬਣ ਕੇ ਆ ਗਏ ਹੋ? ਹੀਰੋਇਨ ਬਣ ਕੇ ਆ ਗਈ। ਪਰ ਈਸ਼ਰ ਜੀ, ਟੋਰਚਰ ਤਾਂ ਦਿਲ ਤੇ ਦਿਮਾਗ ਦੇ ਅੰਦਰ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਮੇਰੀ ਡਰੈਸ ਨਾਲ ਇਹਦਾ ਕੀ ਲੈਣਾ ਦੇਣਾ? ਬੀਬਾ, ਦਿਲ ਤੇ ਦਿਮਾਗ ਘਰ ਰੱਖ ਕੇ ਆਇਆ ਕਰੋ, ਜਦੋਂ ਕੋਰਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਉਣਾ ਹੁੰਦਾ ਨਾ ਤਾਂ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਲਿਆਈਦਾ। ਕੇਸ ਜਿੱਤਣਾ ਨਾ ਤਾਂ ਥੋੜ੍ਹਾ ਡਰਾਮਾ ਕਰਨਾ ਸਿੱਖੋ, ਥੋੜ੍ਹਾ ਡਰਾਮਾ ਕਰਨਾ। ਆਪਾਂ ਤਲਾਕ ਲੈਣਾ,
फेरे नहीं लेने, समझ गए ना तुसी? चलो अंदर जाके वेट करो, मैं आना, मैं जस्ट कमिंग। की बनूंगा यार, की होगा केस दा? चल बोल बोल तू। जा साहब, मेरे क्लाइंट मिस्टर रणबीर सिंह का केस मैं तुहाडे सामने रखे है, जिदे विच कली कली गल मैं स्पष्ट करांगा और हर एक गल नू मैं पूरा विस्तार पूर्वक लिखा होया। मैं भी सर, मेरी क्लाइंट गुंजन कौर बिल्कुल निर्दोष है सर, मैं एदी सारी गल तुहाडे अगे रखनी चाहुंना, सो पहला केस मैनू कहण दी आग्या दित्ती जावे। जा साहब, पहली बारी मेरी है जी, ए एवें विच टंगा डारे ने। टंगा डाई लैंग्वेज देखो सर, एदी मैं एक रिस्पेक्टेबल एडवोकेट आ इत्थे। ओ मैं भी तां एडवोकेट आ, मैं केड़ा चपड़ासी लगे इत्थे। ओ तमीज नाल बोलीदा हुंदा, सीनियर बैठे ने, जज साहब ने। जज साहब तुसीं अपने आप फैसला करो। हां जज साहब, ऑर्डर ऑर्डर ऑर्डर, थोड़े दोनों दी जरूरत नहीं है इत्थे, सब कुछ मैं सब पढ़ लिया है। एवें दोवें चीक चीक के सारा दिन बर्बाद कर देंदे है। इन्हां दा केस बड़ा सिंपल है, मैनूं इन्हां नाल सीधी गल कर लैण दे। मैं किसी का टाइम बर्बाद नहीं करना चाहता, नहीं बाद च कहोगे तारीख ते तारीख, तारीख ते तारीख, तारीख ते तारीख। इसलिए भगवान जी, ईश्वर जी, रब दी खातर चुपचाप खड़े रहे हो, ओके? हाँ भगवान, अपने क्लाइंट नू बुलाओ। जाओ। रणबीर, अचार का की चक्कर है? जे थोड़ी घरवाली अचार बनाना चाहती है तो इस विच थानू की इतराज है? व्हाट्स योर प्रॉब्लम? सर मैनू पसंद नहीं। देखो जनाब, मैं जज है, मेरी घरवाली पापड़ बनाना चाहती है, बनाती भी है, आई हैव नो प्रॉब्लम, मैनू तो कोई इतराज नहीं। वो सर थोड़ी प्रॉब्लम है, मेरी नहीं। फिर थोड़ी की प्रॉब्लम है, डाइवोर्स क्यों चाहते हो, सिर्फ अचार करके? सॉरी सर, मैं ऐसे करके अपने केस की डिटेल तो आटे। ऑर्डर ऑर्डर, चुपचाप खड़े रहो, मिसगाइड ना करो। व्हाट इज द एक्चुअल प्रॉब्लम? आई वांट टू हियर दिस फ्रॉम हॉर्सेज माउथ। हाँ, थोड़ी वाइफ कितने है? उन्होंने बुलाओ। उन्होंने फाइल कितने है? सर राइट हैंड सर, इत्थे तो है नहीं। सज्जे पई है सर। राइट च तो है नहीं सर, मेरे सज्जे हाथ तुहाडे खब्बे हाथ जी। ओ यार, तेनू कॉमन सेंस है कि नहीं? तेनू मेरे पासों बोलना चाहिए सीगा। यू आल्सो डोंट मिस गाइड द कोर्ट। एवें खामखा गुंजन कौर। तुसी तो बहुत खूबसूरत हो। कॉम्प्लीमेंट है। थानू देखने तो बाद मैनू ये महसूस हो रहा है कि रणबीर दी गल बिल्कुल सही है, थानू अचार नहीं बनाना चाहिदा। मेरी घरवाली दी गल हो रही, थोड़ी प्रॉब्लम की है? बोलो, डरो नहीं, खुल के बोलो।
देखो असी इत्थे फैसला करन लई बैठे, कानून सब तो उपर है। बोलो बोलो प्लीज। दौलत सिंह इत्थे थानू पूरा इंसाफ दवाएगा, थानू किसे तो डरन दी लोड़ नहीं है। बोलो। देखो गुंजन जी, जे तुसी नहीं बोलोगे तो मामला किवें निबड़ेगा? दसो, थानू बोलना पएगा। अपनी भावनावां नू बाहर लैके आओ, अपनी अंदरूनी सोच नू बाहर कढ़ो। डरो नहीं, खुल के बोलो। ओ प्लीज बोलो ना, स्पीक स्पीक। एक्सक्यूज मी सर। हाँ। मेरी क्लाइंट इस बात कुछ डरी ते सहमी हुई है सर। ओ कौमा चाहता है ना जिमें सर आदमी हौली हौली, समझ लो उस तरह की हालत है सर यदि। जे तुसी इस तरह डराओगे तो सर इन्हें तो पहुँच जाना है फिर। सर मेरे तो फुलां जी कोमल कुड़ी कटहरे दे विच खड़ी देखी नहीं जा रही सर। फिर अगली बारी कोर्ट सर्कस च ना ला लिए। ऑर्डर ऑर्डर, जज मैं कि तुसी। कुड़ी डरी हुई है, मैं इनू हैंडल करन दी कोशिश कर रहे हैं, तुसी मैनू परेशान कर रहे हो, मिसगाइड कर रहे हो, मैनू पटका रहे हो। हुण एक लफ्ज ना बोलियो, सुने तुसी? एक भी लफ्ज, ये हाथ भी नहीं हिलाने। मैं इत्थे दा हैड है, घबराओ ना, मेरे हुंदे किसे तो डरन दी लोड़ नहीं। कौन डरा रहा थानू, ए या ओ? दसो मैनू। देखो गुंजन जी, जदों तक तुसी नहीं बोलोगे मैं किसे नू जान नहीं दांगा, ना ये एडवोकेट जानगे ना मैं जावांगा। सारा कोर्ट इत्थे ही बैठा रहेगा, अज थानू बोलना पएगा। बोलो ओ बोलो, हुण कुछ तो बोलो, दसो थोड़े नाल की जुल्म होया। ओहो बोलो, हुण कुछ तो बोलो। सर शाबाश। हाँ सर। हाँ हाँ, बोलो बोलो बोलो। सर मैं एना वास्ते की नहीं कीता। हाँ हाँ, अपने आप नू पूरी तरह बदल लिया। मैनू कोई एतराज नहीं है कि मैं अचार वेचा। ए कहंदे ने लोग हसणगे, कोई ना हसदे रहन, ए उहनां दी प्रॉब्लम है, मेरी नहीं। ए स्टेज ते एक्टिंग करदे ने ना, काफी लोग हसदे ने, मैनू कोई प्रॉब्लम नहीं है, आई हैव नो प्रॉब्लम। इन्हें कहा कि तू बिजनेस नहीं कर सकती। मैं क्यों नहीं बिजनेस कर सकती? क्यों जज साहब, आज दे जमाने दी नारी की नहीं कर सकती है? अचार बनाना तो दूर दी गल है, जे एना सुधरिया ता मैं एनू भी बंदा बना देंगी। नाले ऐ किवें कह सकता है कि ऐ कर ऐ दा है, जे मैं ना इनू मिलदी इन्हें हले भी किराया ते तक्के खांदे होना सी। मेरिया कुर्बानियां नाल बनिया है कर, मैं एदे लई अपनी पुरानी जिंदगी छड़ी, अपने घर वास्ते अपनी जॉब छड़ी। असी पत्नियां अपनी आत्मा दिल सब वार दिंदियां अपने घर वास्ते, साड़ी शराफत नू कमजोरी समझदे ने, साड़ी सुनदे क्यों नहीं? वी आर नौकरानीज, व्हाट नॉनसेंस। जे कार बच्चे होन ता सानू उना दी केयर करनी पैंदी है, पर मैं कल्ली रह के की करा? इना दे बूट साफ करा? वी आर नॉट डोमैट्स। जज साहब इना ने कहा कि छोटी जेही गल सी, डिवोर्स दे दियांगा, बोल के निकल गया। जे बोलना छोटी जेही गल है ता केस फाइल करना भी छोटी जेही गल है। एनू की लग्या मैं तमकी तो डर जावांगी? मैं नहीं डरन वाली, वेखिया जाएगा आर या पार, या मैं करूं बार या फिर ऐ करूं बार। ऐ आज कामयाब हो गया है,
पर इनू यह एहसास नहीं कि एदी कामयाबी च मेरा किन्ना हाथ है। मेरी तकदीर तो तुसी बने हो। मैं कर नहीं छड़ांगी, मैं अग लगा दियांगी, पर ए कर इनू नहीं दवांगी, नहीं दवांगी। कर मेरा है, ए नरक जाए सब कुछ स्वाह कर दियांगी। उल्लू समझदा है मेनू, बेवकूफा मैं, बैंड बजा दियांगी। बस करो बस करो, थोड़ा जा पानी पी लो, शांत हो जाओ। मैं चुप नहीं रह सकती, हुन मैं चुप नहीं रहवांगी। जज साहब, मैं तुहानू सारी गल शुरू तो दस दिया, एक एक दिन एक एक पल दा हिसाब दवांगी। ओ नहीं नहीं, नहीं मैं समझ गई हूं। जज साहब, पहली बार 15 सितंबर 2013 नू मैनू ऐसे कोर्ट दे बाहर मिलिया सी। सोमवार दा दिन सी, मैं ऑफिस तो छुट्टी लेके आई सी। होएगा सोमवार दा दिन, पर हुन चुप कर। आज इस कोर्ट चो कोई भी मेरी गल पूरी होए बिना नहीं जावेगा, नहीं जावेगा। ऑर्डर ऑर्डर, नहीं जावेगा। जज साहब, पहला कोर्ट दे बाहर हंगामा कीता, हुन कोर्ट दे अंदर हंगामा करदा पिया है। मैं इनू नहीं छड़ांगी, नहीं छड़ांगी, मैं नहीं छड़ांगी। जज साहब, किसी लायक नहीं छड़ांगी, नहीं छड़ांगी, नहीं छड़ांगी। चुप करो, चुप करो, चुप हो जाओ, चुप। नहीं छड़ांगी, चुप करो। ऑर्डर ऑर्डर ऑर्डर, क्वाइट, फॉर गॉड से क्वाइट, चुप करो। हाँ देखिया सर, ये रोज ऐसे ही बोल दिया। दसो कि एवं घर च किवें रह सकता, अपने दिल तक के दसो, तुसी रह लोगे? आप मंडे की मीटिंग रख लेंगे, ठीक है ना? और रुक जा। रुक जाऊंगी तो ठंडी हो जाएगी। कोई नहीं कोई नहीं, क्यों नहीं, दोबारा तो मेहनत करना करनी पड़ेगी। फिर कर ली। लो जी कर ली, फिर कहोगे जा काली हो गई, जा बही हो गई, तेनू बनानी नहीं आंदी। तेरी माँ ने सिखाया कि किथे मेरे खानदान तक जाओगे। लोग पढ़ाई के चक्कर च अपनी टीवी नु इतना टॉर्चर करते हो। चुप कर, चुप कर, चबल जनानी, जेक लफ्ज भी और बोली था डाइवोर्स दे दंगा। तेन कोर्ट भी नहीं जाना पाएगा, अब भी साइन करके पास कर दंगा, फिर सड़क ते खड़ी होके बेच दी फिरी चा। चा ले लो जी चा। दसो सर, सही कह रहे हैं कि मैं नहीं? थोड़ी तो सोच के ये हालत होगी, मैं रोज सहना इनू। घंटी बज गई, घंटी। पोस्टर छपवा रही है चार वाले। अग ते क्यों, मैं तो ओदी नस नस दे विच डर परता। मैं उनका गल सुन ला, कोर्ट दे विच जाके एक शब्द नहीं बोलना, जे बोली मैं चार गुना फीस बढ़ा देनी है। हुण देखी गूंगी हो जू, भोरा नहीं बोलदी। केला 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 खान दा भी अपना ही स्वाद है यार, के नहीं? भाई साहब आ की मरूद है, दिसदा नहीं भी केला? काका जिहड़ी चीज बेची दी हुंदी है उहदा ध्यान रखी दिंदा मैं की बेच रहा। मैनू एवें गल्लां विच ना ले जाओ, पैसे कढ़ो। जे एवें ही ठग मेरी रेहड़ी तो चकदे रहे एक एक केला, मैं तो हो जू मिंटो मिंटी। मूंह संभाल के गल करो। मूंह संभाल के ही गल कर रहे हैं। अजे मैं तुसी मेरी रेहड़ी तो केला चक के तुर गए सी, तो मैं तुहानू चोर चोर भी कह सकदा सी। चोर आओ, गए चोर, फड़ लो। कह के दिखा चोर, जे ना तेरा इत्थे बणाया मिंट ची मैं मोर है कड़ीस कड़ीस कुटू कचहरियां च। तेनू पता नहीं असी कौन होने? वकील हाँ सी, वकील। ता ही लोकां दी खून पसीने दी कमाई खाना खिच गए हो। बकवास ना कर। नहीं करदा, पैसे कढ़ो। जे मैं चाह ना आ तेरी सारी रेहड़ी जी खरीद सकदा। एक केला तो खरीदे नहीं जाता, रेहड़ी की खरीद लोगे? तू ये दस किन्ने दी है? पूरे 2000 दी, डिलीवरी फ्री। घरे किसी ने बर्त बुरत रखे? आला फड़ो, 2000 ते पूरे। एक मिनट आ फड़,
ते आ फड़ मेरा कार्ड घरे पहुंचा दी ठीक है मन्ने ना हुण तेरी भाभी दा फोन आया हैलो हाँ जी है सब्जी लेके आवां मैं तो केलों की ट्रक खरीद लिया यार वो यार केले ही खरीदे कोई जहर तो नहीं खरीदी यार यार सब्जी बना चाहे शेक बना चाहे गुआंढियों वंड यार मैनू नहीं पता बस तू अपने केले सांभ ओके यार की है जनानिया का इन्ना बोल दिया ने ना इन्ना बोल दिया ने पता नहीं कदों बोलना बंद करनगियां कल तो कलों गुंजन ने कोर्ट दे विच गूंगी हो जाना 100% बोलती बंद चुप हो जा हर मर्दी एको ही मंग है कि मैं चुप हो जावा हे कदे हो सकदा कि औरत जा चुप कर जावे दुनिया ते हर पुठी तो पुठी जी संभव आ पर ए कदे भी नहीं असी सच बोलदियां सच्चाई कौड़ी हुंदी है ते तेनू ता मिठा खान दी आदत है बस सच ओ भी औरत दे मुंह चो हो जा तू दुनिया दी हर सच्चाई दे पीछे एक औरत दा हाथ है हो तेरी गलत फहमी आ दुनिया दी हर लड़ाई दे पीछे औरत दा हाथ था इतिहास गवा मैडम इतिहास इतिहास विच किन्ने नंबर मिले सी काके 100 चो 100 आए सी हां लो जी गल कर लो फिर ता पक्का पेपर किसी होर तो करवाया होना शिट यार जही स्कीम ना तेरे ते लाई हुंदी शायद पास हो जांदा ए आंगनवाड़ी नहीं कोर्ट है कोर्ट इथे दलिया नहीं डंडे मिलदे ने मैनू भी पता कोटा तेरी रसोई नहीं है जिते हर सब्जी सड़ जा करूगी हां सड़न मेरे दुश्मन क्यों दुश्मन कहते सड़न तू सड़े ए कुत्ते दी पूंछ पता है ना टेढ़ी दी टेढ़ी ही रहंदी है जे टेढ़े रे ताही ता मर्द बचे हुए ने नी तेरे वर्गी खाना जान बकवास ना कर तू ना कर बकवास चुप कर मैं कहनी हां तू कर चुप ओए चुप कर जा तू तू जा काम कर अपना पागल कित्थों दा तू पागल तू है पागल थोड़ी ना बोल ओए चुप कर ओ तू मेरा खेड़ा छक खेड़ा तो तेथों छुड़वाना नरक बनाती मेरी जिंदगी ओ चुप करो चुप करो चुप करो बंदर भी नहीं लड़ते थोड़ी तरह जीना हराम कीता पे आया इस अचार ने ए अचार कितों आया सर मैं दस दा जी प्लेट सर क्वार्टर प्लेट होगी सर फुल प्लेट कर लेने एदे विच दही रायता नाल मशरूम हरा प्याज फिश करी भिंडियां नाल कड़ी पकौड़ा विच राइस नाल ही तवा चपाती है सर सलाद थोड़ा साइड करके नाल अचार है सर स्वाद है सर वाह क्या मिसाल देती है दोवां ने कमाल है थोड़ी सोच दी जे मैं इसी तरह थोनू दोवां नू सुनदा रहा ना ता ए दौलत सिंह एक दिन फकीर सिंह बन जू फकीर सिंह ए जज जज नहीं कण चक्कर है कण चक्कर मेरा बस चले ना किसे दिन उन्हें उत्थे आ अपने दुबई वाले बुर्ज खलीफा दे कढ़ा के पिछों धक्का दे दिया मैं ओ कोई ना आजूगा लाइन ते वो भी दो दिन ची बस थोड़ा जा पागल है एक मिनट यार एक मिनट ओए ओ तेनू कोई ज्यादा आग लगी है उपर दी कढ़ ला उपर दी मेरे अंदर करवा देना जानदा नहीं मैं कौन आ ईश्वर एडवोकेट हां यार ओ क्यों गुस्से होना है मैं भी तो तेरे वांगू ट्रैफिक दे विच ही फसया होया ठंड रख ठंड मेरे वांगू मैं लगदा ना ए जड़ा जज है इन्हें दो चार सुनवाइया दे विच ही केस भुगता देना फैसला कर देना 50-50 cents बन दू दोनों की जायदाद जां फिर उन्होंने कह दूंगा मुड़ के इकट्ठे हो जाओ आपां तां गए कादा एंटरटेनमेंट आए नहीं हुंदा ओ यार ऐ तां अपने कुछ हाथ नहीं पैना मामला खत्म हो जाऊगा ये मामले नू ये केस नू अगे वधाउणा पैना है अपने शैतानी दिमाग दी वरतों करना भगवान लै फिर हो गया अज रणवीर दे नाल उहदी सैक्टरी आई सी उहनू भी आपां विच कढ़ी लैने आ नाले उहनू भी बड़ा चा सी कोर्ट देखण दा राइट पर गुंजन दा की करिए यार लै शेंटी दी घंटी बजा दिंदे आ ओ इंटीरियर डिजाइनर हां ओही कॉलेज वाला इहदा पुराना बेली दिखा दिंदे आ उहनू पर यार कुछ ज्यादा नहीं हो जूगा ओ एंजॉय कर देना भाभी जी दे नाल नॉटी बॉय वैसे भगवान
तू शैतान बहुत है ओए। ओ बस यही देखना कहते वो दोनों कट्ठे ना हो जाने कहते उदों ही पता लगे जदों दोनों दिया द्वारा फेर पिंगा पै गया प्यार दिया। तू ठीक नहीं कीता, मैनू बदनाम करना चाहना है। अच्छा तू तो बहुत कसर छड़ी है। ठीक है फिर देखांगे कोटेच। आजी देख लूंगा तेनू। हां जी शेंटी जी, फिर कोई खट्टिया मिठिया यादा हैं? ऐ तुसी की कह रहे हो, मैं कदे भी इस नजर नाल उसनू नहीं देखिया। क्यों एनका उतार के देखदा सी? साइलेंस। हाँ बोलो। नहीं नहीं ओ ता मेरी भैणा वर्गी है। भैण जा भैणा वर्गी, देख ले फैसला कर ले। तू गीता ते हाथ रख के सौ खादी है, जे झूठ बोलिया ना तां पाप लगू। सच सच दस दे तेनू गुंजन ने की बोलन लिखे है, की सिखा के भेजा गुंजन ने? गुंजन ने बोलिया सी तू भैन बोलना। मूं बोली भैन बोलना। आड़ार, आड़ार। हाँ जी शेंटी जी, फिर होर की सिखाया गुंजन ने? गुंजन ने क्या कोर्ट विच घबराई ना, सारे लल्लू ही आ। शेंटी जी गुंजन बारे सोचो की बनू ओदा, जदों ओदा डिवोर्स हो गया, पति भी गया, घर भी गया, ओदे तां विचारी दे पल्ले कख भी नहीं रहना, ओ तां सड़क ते आ जूगी, बस रह जूगी विचारी ट्रक वाले नूं हथ देण जोगी। रणबीर गुंजन नूं डाइवोर्स दे दू, ओनू रोड ते छड़ दो ते मैं चुप करके बैठा रहूं, मैं गुंजन नूं अपने सीने नाल लाऊं। गुंजन लई मैं एक लवीश कार बनाऊं ते जदों इस लंगूर नाल तलाक हो गया फिर मैं गुंजन नाल ब्याह कराऊं। जसप्रीत की तुसी अपना लंच कदी रणवीर दे नाल शेयर कीता? यस सर। गुड गुड गुड। ते रणवीर ने अपना टिफिन कदी तुहानू खवाया होवे, शेयर कीता होवे, खा लो जसप्रीत। ऑफ कोर्स। इन्हां दा स्पाइस प्रॉन अते कबाब सुपर्ब हुंदा है, मैं तो उंगली चटदी रह जानी आ। इन्हां दी वाइफ सुपर वधिया खाना बनाउंदे ने। जसप्रीत की तुहाडा ते रणवीर दा आपस दे विच कोई है कि वैं कि टाइप? नहीं ओ ते मेरे फ्रेंड ने,
रणबीर जी तो बहुत ही शरीफ और चंगे इंसान ने। फ्रेंड, शरीफ इंसान। जसप्रीत, जे शरीफ इंसान केस हार क्या? ताइनू करों काट देता जाऊगा, ये था था पटकता फिरूगा। जे सब हो गया, तब तुसे की सोचोगे, की करोगे? पहला तो मैं सोच भी नहीं सकती। मैं दिलों ही चाहनी है कि ये दोनों एक हो जान। पर जे ये अलग हो गए तो इन्हें नाल ब्याह कर लांगी। पर सर डिवोर्स तो बाद, फिर उस तो बाद मैं इन्हें नू नहीं छड़ना। ऑर्डर ऑर्डर ऑर्डर, चुप करो। हाँ, की है? क्यों कूर रहे हैं मैनू? सर कुछ बोला? हाँ बोल, बोलन वास्ते ही आया है थे। होर तू वकील किस गल दा है? एथे व्याह जड़ा लंगर छकन आया है तू? पैसे ले ले के जेबा पर ही जा रहे हैं, कुछ बोलेंगा भी? बोल। सर अगली तरीक ते मिलते हैं जी। अच्छा, हुण इस केस नू लंबा खिंचण दी चाल भी तू ही चलेंगा? ते मेरी पिठ पीछे भी तू ही कहेंगा कि तारीख ते तारीख, तारीख ते तारीख, तारीख ते तारीख। ये इल्जाम आज तू मेरे ते ला रहे हैं, कल तेरा मुंडा लाएगा ते मैनू पूछेगा तारीख पे तारीख, तारीख पे तारीख, तारीख पे तारीख और तारीख पे तारीख मिलती आ रही है जज साहब, पर इंसाफ नहीं मिला। मिला है तो सिर्फ तारीख। और दौलत सिंह अगर तूने कोर्ट में फिर से जाए पी तो वक्त बर्बाद होते जाएगा, घंटा बचते रहेगा, बाबा जोड़ते रहेंगे और तू चाय की चुस्किया लेते जाएगा और लेते जाएगा, पर इंसाफ नहीं मिला। माय लॉर्ड, बंद करो तमाशा। अगली तारीख महीने बाद दी नहीं, कल दी होवेगी, कल दी। सच कहा था, मैनू थोड़ी दोवां दी शक्लां बहुत वधिया लगदियां हैं, रोज देखिया करांगा। इंगड़ मिंगड़ तड़ी तरिंगड़ तारा मीरा डक्करा गुड़खावा वेर वधावा मूली पत्तरा पत्तरा वाले घोड़े आए हाथ कताली पैर कताली निकल जा जा साली मारी। की सोच रहे सी? मैं जानता थोड़ी अनीता नू, थोड़े वर्गे कईयां दे उत्तों टप के इस सीट ते पहुंचा है मैं। प्यो प्यो ही हुंदा है, कल मिलदे हैं। गवांडियां दे व्याह जाना पैना। मैं ड्रामा नहीं कर सकती। जे घर मिल गया ना, रहना तो तेनू इन्हां गवांडियां नाल ही पैना। तेरे नाल मैं नहीं जाना। हो तेनू किने कहा मैं तेरे नाल जा रहा? हो मेरा भी कोई स्टैंडर्ड आ, अचार विच रहने नाल मैं नहीं जांदा। पौरा है पौरा, पटकदा ही रहेगा। अच्छा हाँ, तू ना मुर्गी है, मुर्गी सीड खाने वाली। हाँ
मैं तेरे तो 10 कदम अग्गे हाँ, बाजी मार लांगी, तू देखता रह जाएगा। मैं देख के भी खड़ा हो जाऊंगा, मैं पीवा पीवा। गल्ला कर दिया। तू दल बदलू है, ले देख दल बदलू। आ दे जंगली बिल्लियां, तू बिल्ली। तेनू जा साहब, तुसी खुद नू देख के इन्ना हैरान हो रहे हो, तो इमेजिन करो मेरे विचारे इस क्लाइंट नू किन्ना तंग परेशान किया जा रहा होगा, एदे नाल रह के किन्ना टॉर्चर हो रहा बेचारा। पर इन्हां दा स्किन कलर क्यों बदल गया जा साहब? एदे घरवाली इनू इस कदर टॉर्चर करदी है, इस तरीके नाल टॉर्चर करदी है। हाँ?
कि मेरे भोले भाले क्लाइंट नूं पता भी नहीं लगता कि मैं हुण मुसीबत दे विच आ। एक मिंट है, ज्यादा फैक्ट पेश कर, सबूत पेश कर, नहीं फिर कोर्ट का कीमती वक्त बर्बाद ना किया जाए। जज साहब मैनू पता सी कि मैनू सबूत पेश करना पवेगा, इसलिए मैं अज पूरी तैयारी दे नाल आया। एक मिंट, आ देखो जज साहब आ की है। ए ता चिंगा है। ए चिंगा चुंगा नहीं जज साहब, ए टाइम बम है, टाइम बम। जे यह जी चीजा बंदा रोज खाऊगा तो शरीर तो अपने आप रड़ना है, और केड़ा है कोले वाले परौंठे खा के कला होया। अच्छा अच्छा, चुप करो। अच्छा तुसी ऐ करो, आज तो ना सब्जियां खाया करो, जिवें मूली, गाजर, गोभी, मटर, शलगम, चुकंदर, ताजियां सब्जियां खाओगे ना तो थोड़ा रंग दोबारा निखर जाएगा। हाँ समझ गए, ठीक है, जाओ हूँ आराम करो, शाबाश। एक्सक्यूज मी सर, एक्सक्यूज मी, इंसाफ नहीं है, जे तुसी इहनू छुट्टी देनी है, इहदे क्लाइंट नू छुट्टी देनी है तो मेरी क्लाइंट नू भी छुट्टी दित्ती जावे। कानून सब वास्ते बराबर है, थोड़ी भी छुट्टी। कमाल है, आजकल दी जनरेशन बड़ी फास्ट है। चलो हुण मैं थानू दोहां वकीलां नू सज्जे खब्बे लेना है, बहुत फाइलां बनांदे हो ना तुसी, मैं हुण चेक करदा थोड़ियां फाइलां। हैं ये की लिखिया है कि रणबीर कदे कदे रेप करदा है। देखो सर बंदे दे शौक देखो तुसी, आ लोग शौक रखते हैं, कोई लिखता है, कोई पेंटिंग करता है, कोई पहाड़ा ते घूमन जाता है, ते जनाब हाय कदे कदे रेप करते हैं। हाय रब्बा मैनू धरती वेल नहीं दे रही सर। जस साहब इस गल दा तां मैथों भी ओला रखे उन्हें, किथे लिखे जस साहब, किस पन्ने ते लिखे? तू आपे देख, फाइल तू ही बनाई है। ओहो जस साहब क्यों तुसी मेरे भोले पंछी ते इल्जाम ला रहे हो, रेप नहीं है, रैप करदा कदे कदे, रैप, RAP, ई कट दो जा साहब। ये रैप की हुंदा है? की गल करदे जा साहब, अजकल बच्चा बच्चा करदा रैप। तेरे बच्चे करदे होणगे, मैं तां कदे नहीं किसे बच्चे नूं करदे देखिया। दौलत सिंह तूने कभी बच्चों को घर की छत से कबूतर पकड़ते देखा है? कुछ छत ऐसे भी होती है जिसके दीवार ना होकर भी बच्चे आसानी से कबूतर पकड़ लेते हैं। ये और बात है, बाबा की केस को छेड़कर जो तूने पंगा लिया है, बेटे का ऐसा धक्का लगेगा कि तू मटकना ही भूल जाएगा। ओए ए की कह रहे हैं तू, तेनू पता भी है तू किदे नाल गल कर रहे है? थल्ले उतर के थप्पड़ मारेगा दो चार तेरे। चला मत वरना ये केस इधर ही टकाटक कर दूंगा, ना तारीख ना सुनवाई, सीधे ही सब, वो भी फटाफट। और जब ये डायग्राम का आज किसी के ऊपर पड़ता है ना, ताज में उड़ता नहीं, उड़ जाता है। हाँ जी जा साहब, लो जी फिर पेश करने गया रैप। यो यो ABCD मैं तेरा डैडी, तेरे नाल पंगा लिया करूंगा मैं पैड़ी, लेके आऊं गड्डी छोटी नहीं वड्डी, वड्डा होके लब लूं सोनी जही नट्टी, सोनी जही नट्टी, सोनी जही नट्टी, कबड्डी कबड्डी कबड्डी। यो यो अब ओफो सर इनू कहंदे रैप, ये तो रेप तो भी पैड़ा है, तुहानू तो लगना ही सी सर, ये नौजवानां दी गल है। ओ गल सुनो, मैनू जो मर्जी कह ली पर मैनू ए फील ना करवाई कि मैं जवान नहीं, दौलत सिंह हमेशा यंग लाइफ जिंदा है, ए रैप मैं भी कर सकदा है। सर जी जे बुरा ना मनो तो मैं कहना चाहूंगा कि तुहाडी उम्र इस वक्त नाम जपण दी है, अपना अग्गा सवारन दी है, तुसी केहड़ियां गल्लां दे विच पै गए, रैप तुहाडे वास दी गल नहीं है। ऑर्डर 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 कहण जो गई हो, रैप नहीं गाउणा। लिख के रवा, लिख के नहीं होणा, नहीं होणा तो नहीं होणा जा साहब। रैप ऑर्डर ऑर्डर ऑर्डर। जानी जानी सुन वे काका, अज मैं पाऊं तेरा पटाका।
जानी जानी सुन वे काका, अज मैं पाऊ तेरा पटाका। मैं करदा रोंदा फिरेंगा इज्जत जद पऊगा डाका। जानी जानी सुन वे काका, घूमेगा तू पाके डाइपर, मारा गोली मैं स्नाइपर, दिमाग तेरे नू साफ करांगा, मार मार के वड्डा वाइपर। ज्यादा ना तू बनवे चालू, कड दू जलूस बना के पालू, खड़के देखू सारा इलाका। जानी जानी सुन वे काका, आज मैं पाऊ तेरा पटाका। जानी जानी सुन वे काका, यो दौलत सिंह। हाँ किदां दा लग गया? ऐस जज दी कुर्सी ते मैं एवें नहीं पुज गया। मैं बड़े औखे औखे केसां दे फैसले कीते ते करांगा भी, पर ऐस पति पत्नी दे अजीबो गरीब केस दा फैसला शायद सच्चे पाशा वाहे गुरु ही करनगे। सतनाम श्री वाहे गुरु। सुरवी की होया, थक गई? हाय क्यों बोली? तेरी लड़ाई है उदे नाल, मेरी थोड़ी। मैं तो चंगा दोस्त रहेगा हमेशा। ओ किद्दा? ओ किद्दा मतलब? तेरी दोस्ती मेरे नाल ते ओ तेरा दोस्त किवे होया? गुंजन जब तुसी एक सी ता असी दोस्त सी, गल तुहाडे पासे ओ बदली है, मेरे ता आज भी सब एक ने। मेरी इन्नी तकलीफ देख के भी तू ऐ कह रही है? मैनू नहीं चाहिए तेरी जेही दोस्त। किन्या नाल तो तोड़ेंगी दोस्ती? तू मौके दा फायदा चक रही है ना? फायदा नहीं, अकल दे रही हां। बस कर, बहुत हो गया मजाक मजाक, जे तू इत्थे तक पहुंच गई। हासा आंदा मैनू तेरे ते, तू तो एवें लुट गई मेरे जान तो। बस सोची तेरे नाल सज्जे खब्बे कौन रहा है। और हां एक सलाह दिनी आ, कल्ले बह के कदी सोची, सेहत लई बहुत चंगा हुंदा है। किथे गई? ओहो गुंजन जी, तुसी इत्थे खड़े हो, मैं तुहानू किथे किथे नहीं देख के आया। ए किहो जिहा मूंह बनाया? ए ते लिखो वरी नॉट, केस तुहाडे हक च है। ए तुहाडे घर तों बाहर तुसी आजाद। ते आपां फिर जित दा जश्न मनाउणा, पार्टी तो चलेगी। है जी यार, इहदा मूंह लटका के ना खड़, ठीक है ना? तेनू ऐ लगता पके सारांगे? ओ जितांगे लगी शर्त, जे के सार गए तो मैं सारे पैसे वापस करूं, पर जे जित गए तो डबल लूं। गुंजन जी टाइम लगूगा थोड़ा जा, मैनू चंगा नहीं लगता तुसी इत्थे खड़ के वेट करो। तुसी ऐ करो, तुसी कंटीन जाके बैठो, मैं आपे आके बुला लूंगा। है जी मैं चलें कोर्ट, बस हूँ ही आया, मैं तेनू कॉल करूंगा। बस तू ऐ समझ भी तू कुआर है, पौड़ियां भज के चढ़े, ठीक है? ओके बाय बाय, मिलते हैं फिर। फोन नहीं चकती,
पैसे ले ले सी? नो, तू? चल दोबारा फोन ला। कहे तो कहे किधर? पता नहीं कितने मर गए। इंजेक्शन लाना पैना प्लीज लेटे रहो प्लीज जा रही है? हाँ लेट हो गई। अच्छा अच्छा वो एक्सीडेंट दा की होया? बेचारी नु बहुत बचाने दी कोशिश की थी पर नहीं बची। बड़े दुख दी गल है, खून बहुत निकल गया सी। इतना बुरा एक्सीडेंट होया कि बचना ही मुश्किल सी। एदा की होया? यार सट्टा काफी डूंगिया ने पर हुन कंट्रोल च है सब कुछ। चल फिर मैं चल दी हां, कल मिल दे। ओके फिर बाय। दस नहीं रहे
मैं तो क्यों लुका रहे हो कुछ? प्लीज मैं बहुत डर लग रहा, मैं की करा, मैं की करा, प्लीज दस दियो की होया मेरे हस्बैंड, प्लीज मैं दस दियो की होया मेरे हस्बैंड। इतनी जिद्दी पेशेंट मैं पहली बार देख रही हूँ। तेरी बकवास नहीं सुननी मैं, तो बस ये दस मेरा हस्बैंड कितने हैं? जे तू ऐसा करेंगी ना तो तू मर जाएंगी। मैंने कोई फिक्र नहीं है, पावे मैं मर जावा तू नहीं मानेगी? तू नहीं दसेगी कितने हैं रणबीर, कितने हैं रणबीर? हेलो हेलो, एक पेशेंट मर नहीं रही है, इसने हंगामा खड़ा कर दिया है थे, उसे जल्दी आओ। चुरा ली तू, मेरा चैन चुरा लिया तू,
मैनु खोके मेरे तो अपना बना लिया तू, हुन कदे भी ना सोनिया तू निकली, ऐसा दिन मेरे विच वे तू वड़िया। सारी दुनिया दे रंग फिके लग दे, तेरे प्यार वाला रंग मैनु चढ़िया। सारी दुनिया दे रंग फिके लग दे, तेरे प्यार वाला रंग मैनु चढ़िया। ओ सारी दुनिया दे रंग फिके लगने, मेरे प्यार वाला रंग जदों चढ़िया।